Good morning, children. Welcome back to our online classroom of Sri Gokulam Public School, Guruvayur. I am Jina, your Hindi teacher. Today, let's learn about our new lesson, Lesson 12, Achi Adate. It means good habits. Dear student, do you know what are good habits? Can you name some of them? I will tell you some of the good habits. Listen to them carefully and judge yourself that how many of you are following such a good habits. If you know more than these good habits, please keep it in your mind and follow accordingly. Good habits and good manners are two key factors to be followed in our life. Okay. Then one more thing, children. I will attach some meanings other than the textual meanings. You have to read the textbook after going through all these meanings. Children, good habits are, first one, get up early in the morning. Brush your teeth twice a day. Take a bath every day. Comb your hair neatly. Wash your hands before and after food. Eat healthy food. Drink plenty of water. Finish your homework in time. Always put the garbage in dustbin. Cover your mouth when you sneeze. Cut your nails regularly. Go to bed on time. Okay, children? Then, children, take your textbook, page number 54. हमारा शरीर एक मशीन की भांति है. Our body is like a machine. इसके बहुत से छोटे बड़े हिस्से हैं. There are many big and small parts. स्वस्थ रहने के लिए शरीर के सभी हिस्सों का ठीक ठीक काम करना जरूरी है. All parts of the body must function properly to stay healthy. शरीर के सभी अंग ठीक काम करें इसके लिए शरीर की अच्छी देखभाल जरूरी है. Good care is necessary for all body parts to function properly. शरीर की अच्छी देखभाल के लिए कुछ अच्छी आदतें अपनानी होंगी. Some good habits have to be adopted to take good care of the body. Next paragraph. शरीर स्वस्थ रहे इसके लिए पहली जरूरी बात तो यह है कि हम अपने शरीर की सफाई का ध्यान रखें. To keep the body healthy, the first important thing is that we take care of the cleanliness of our body. इसके लिए प्रातः उठकर शौचालय जाना, अच्छी तरह हाथ मुंह साफ कर धादुन या ब्रश करना जरूरी है. For this, it is necessary to get up in the morning, to go to the toilet, wash your hands thoroughly, brush your teeth. इसके बाद हल्का व्यायाम कर साफ जल से स्नान करना चाहिए. Then after doing light exercise, we should bathe in clean water. स्नान करने से शरीर में ताजगी आती है. Taking a bath refresh the body. स्नान करने के बाद उतारे हुए गंदे कपड़े नहीं पहनने चाहिए. Then do not wear dirty clothes after bathing. कपड़े साफ सुथरे होने चाहिए. Clothes should be clean and tidy. रात को समय पर सोना और सुबह जल्दी उठना स्वास्थ्य के लिए जरूरी है. Sleeping at night and getting up early in the morning is important for health. देर रात तक
टेलीविजन देखते रहना स्वास्थ्य और आंखों के लिए बहुत हानिकारक होता है। वॉचिंग टेलीविजन टिल लेट एट नाइट इज वेरी हार्मफुल फॉर हेल्थ एंड आईज। अच्छे स्वास्थ्य के लिए नियमित खेल कूद भी जरूरी है। रेगुलर स्पोर्ट्स आर ऑल्सो नेसेसरी फॉर गुड हेल्थ। खुली हवा में खेलने कूदने से शरीर में फुर्ती आती है। जंपिंग इन ओपन एयर कॉसेस बॉडी मूवमेंट्स। नियमित खेल कूद शरीर को मजबूत बनाता है। रेगुलर स्पोर्ट्स मेक द बॉडी स्ट्रांग। इससे नींद भी अच्छी आती है, जिससे तुम सुबह उठने पर तरोताज़ा महसूस कर सकते हो। इफ इट ऑल्सो मेक्स यू स्लीप सो दैट यू कैन फील रिफ्रेश्ड व्हेन यू वेक अप इन द मॉर्निंग। अच्छे स्वास्थ्य के लिए एक और जरूरी बात है, अपने खान पान पर समुचित ध्यान रखना। देयर इज वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग रिक्वायर्ड फॉर गुड हेल्थ, दैट इज टू टेक केयर ऑफ आवर ईटिंग हैबिट्स। जब जी चाहे खा लेना और जो जी चाहे खा लेना, दोनों ही स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। If you eat as and when you like it, it will be harmful to your health. तुम्हारा भोजन स्वच्छ और पौष्टिक होना चाहिए। Your food should be clean and nutritious. बासर की चाट पकौड़ियाँ तुम्हारे स्वास्थ्य की सबसे बड़ी दुश्मन है। Chaat pakodas are the biggest enemy of your health. It means chaat pakodas here mention for the junk food. Okay, children. Next, gule mein regi ghane ki cheese to zahar ke saman hai. Food kept in the open is like poison. इन पर बैठने वाली मक्खियाँ इन्हें दूषित कर देती है और इन चीज़ों को खाने से तुम बीमार पड़ सकते हो। द फ्लाइज दैट सिट ऑन देम कंडेमेंट देम एंड ईटिंग दीज थिंग्स कैन मेक यूर सिक। प्रायः ये बीमारियाँ धीरे धीरे हम पर असर करती है, तभी ऐसे चीज़ों के सेवन से हम परहेज नहीं करते। ऑफन दिस डिजीजेस अफेक्ट अस स्लोली, ओनली देन डू वी नॉट अब्सटेन फ्रॉम द कंसम्पशन ऑफ सच थिंग्स। यदि बाजार से खरीदी चीज़ें गानी हो तो उसे ऐसी जगह से खरीदो जहां उसे साफ सुथरे ढंग से टक कर रखा गया हो। इफ यू वॉन्ट टू ईट थिंग्स परचेज फ्रॉम द मार्केट, देन बाय इट फ्रॉम ए प्लेस वेयर इट इज केप्ट नीटली कवर्ड। मौसमीता से फल स्वास्थ्य के लिए आदि लाभकारी होते हैं। सीजनल फ्रेश फ्रूट्स आर वेरी बेनिफिशियल फॉर हेल्थ, किंतु बाजार से लाए गए फलों पर धूल मिट्टी बैठी होती है, इसलिए खाने से पहले इन्हें साफ पानी से अच्छी तरह धो लेना ज़रूरी है। बट द फ्रूट्स ब्रॉट फ्रॉम द मार्केट आर कवर्ड विथ डस्ट, सो इट इज इम्पोर्टेंट टू वॉश देम थ्रोली विथ क्लीन वाटर बिफोर ईटिंग। एक और बात का ध्यान रखना भी आवश्यक है, और वह अपने बड़ों और छोटों के प्रति तुम्हारा व्यवहार।
it is also necessary to take care of one more thing, and that is your behavior towards your elders and little ones. यदि तुम्हारा आचरण ठीक नहीं है तो अच्छा स्वास्थ्य भी तुम्हारे किसी काम का नहीं. If your behavior is not good, then good health is also of no use to you. आधा व्यक्ति को अपने शरीर और मन दोनों को स्वस्थ रखने के लिए हमेशा प्रयास करते रहना चाहिए. Therefore, a person should always strive to keep both his body and mind healthy. Let me conclude today's session. I have attached notes and test paper. So all of you attend test paper and post it. See you in the next class. Bye.